पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इमर्जिंग स्टार केपी के चीफ मिनिस्टर सुहेल आफरीदी ने स्ट्रीट पावर को लेकर पंजाब में अपना मेडन मैच खेला लाहौर में। इसकी सक्सेस और फेलियर के हवाले से बहुत सारी स्पेकुलेशंस हैं, सो लेट्स टॉक अबाउट इट। इस दौरे के दौरान सुहेल आफरीदी साहब चाहते थे कि वो कोट लखपत जेल में शाह महमूद कुरैशी और यास्मीन राशिद से भी मिलें, इंक्लूडिंग अदर प्रिजनर्स ऑफ पीटीआई, बट अनफॉर्चुनेटली उसकी इजाज़त नहीं मिल सकी। जिस मूवमेंट पे वो पंजाब असेंबली गए वहाँ प्लान तो यही था कि मीडिया से भी गुफ्तगू की जाएगी और वहाँ पे दीगर जो अरकान असेंबली है उनसे भी मिला जाएगा, बट देयर वॉज अ लिटिल डिस्प्यूट देयर विद द सिक्योरिटी ऑफिसर्स। ओवरऑल जो इंटायर सिचुएशन पंजाब असेंबली में बनी, आई थिंक वो एक असेंबली की सैंक्टिटी के खिलाफ है और ऐसा बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए था। स्ट्रीट पावर की अगर बात की जाए तो जितने बड़े नंबर्स एक्सपेक्ट किए जा रहे थे उतने बड़े नंबर्स हमें सड़कों पर देखने को नहीं मिले। ऑल्दो पीटीआई वाज सक्सेसफुल इन दिस कि वो कुछ ना कुछ क्राउड को बाहर लेके आई। पंजाब का वो सियासी मंजरनामा जिस पर पिछले कुछ अरसे से जमूद तारी था, सुहेल आफरीदी साहब बाहर आए इस मामले में तो कामयाब हुए कि वो पीटीआई को थोड़ा सा मज़ीद तहरीक दे सकें यहाँ पे, और जो स्ट्रीट मूवमेंट और जो एहतजाज वो 8 फरवरी को करना चाहते हैं उसमें कुछ ना कुछ पार्ट बहरहाल इस पूरे दौरे ने प्ले किया कि पीटीआई के लोग दोबारा से एक्टिव हो गए। Another good point about this entire visit was कि उन्होंने डिफरेंट लोगों के घरों को विज़िट किया, जिसमें ऑफ कोर्स शाह महमूद कुरैशी का घर शामिल है, यास्मीन राशिद का घर शामिल है। ही ट्राइड कि वो हसन न्याजी के घर जाएं, बट क्योंकि वो कैंट एरिया था तो इट काइंड ऑफ बिकेम अ नो गो एरिया फॉर हिम, एंड विजिटेड अदर लोगों के घर एज वेल, इंक्लूडिंग सनम जावेद और फलक जावेद का घर। तो एक तरह से पीटीआई के लोगों को थोड़ी सी ओनरशिप फील हुई कि सीनियर लीडरशिप की तरफ से ओन किया जा रहा है उन तमाम लोगों को। सहाफ़ियों के साथ बड़ा मज़ेदार किस्म का इंटरेक्शन ये ज़रूर रहा उनका कि जितने भी तल्ख तरीन सवालात हैं उन्हें पहले से कोई इंस्ट्रक्शंस नहीं दी गई थी कि ये सवाल किए जा सकते हैं या ये नहीं किए जा सकते हैं, एज़ कम्पेयर टू व्हेन वी सी कि वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ साहिबा कितना इंटरेक्शन करती हैं। तो अभी तक हमें सिर्फ 2 प्रेस कॉन्फ्रेंसेज उनकी याद है जिसमें उन्होंने सहाफ़ियों के सवाल लिए थे। एट द सेम टाइम हमने पीटीआई में एक पैटर्न ज़रूर देखा है कि जब भी हम कोई इमर्जिंग स्टार देखते हैं उसके बाद वो बंदा स्टार बन जाता है, तो देन कम्स अ पॉइंट वेयर एवरीथिंग कोलैप्सेस। वी डू हैव एन एग्जांपल ऑफ अली अमीन गंडापुर हु वाज द फॉर्मर चीफ मिनिस्टर ऑफ केपी। सो लेट्स सी व्हाट हैपेंस, बट टेल अस इन द कमेंट्स व्हाट डू यू थिंक अबाउट दिस एंटायर टूर।